यस धन बहादुर, झाड़ू क्यों लगा रहा है? अब झाड़ियाँ गंदा हो गया ना यार। गंदा हो गया गंदा नहीं चाहिए ना, तो स्प्रे नहीं करनी? स्प्रे करेंगे। अभी ठहरना नहीं, धूप लागने दो। धूप लगने दो। ऐसे में कहाँ होगा यार, अच्छा ओली का मार खाना। ओले का मार खाना, ऐसा ही बोला। हाँ अनिल, क्या बना रहा है? अरे क्या बना रहा है? खाना बना रहा हूँ जी। खाना बना रहा है? हाँ जी हाँ जी। क्या बन रहा है? आलू न्यूट्री मलका अच्छा, चावल। क्या बात है। और आपको हम बाहर का नज़ारा दिखाते हैं, ये देखिए। अभी थोड़ी देर पहले काफ़ी ओला आया, ये आपको नेक्स्ट में दिख जाएगा, ये देखिए सी। इसीलिए हम अब लंच की तैयारी कर रहे हैं। और मज़े की बात यह है कि पीछे दूर दराज कोई ओला नहीं है, वो जाबन वैली है। जाबन में धूप लगी है, इसी ये है देखो, लाइट्स फ्रॉम मैनी लैंप्स।